दोस्तों, क्या आप भी सर्दी खांसी से बचना चाहते हैं? तो अपने इम्यूनी सिस्टम को मजबूत बनाएं। इसके लिए रोजाना अदरक और तुलसी वाली चाय पिएं और खाने में विटामिन सी युक्त फल जैसे संतरा और नींबू शामिल करें। और सर्दी खांसी से जुड़े और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई अपडेट के साथ।